हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज जैसे कि कल मैंने एक वीडियो बनाई थी बारिश के ऊपर, आज अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सुबह ही 6:30 बजे के करीब बहुत ही खूबसूरत मौसम कर दिया था नजीबाबाद का और आसपास के एरियो का। बहुत ही बेहतरीन बारिश पड़ी आज यहाँ पर और बहुत ही प्यारा मौसम इस वक्त हो रहा है। लोकेशन एकदम नंबर 1। ये मान लीजिएगा कि बिल्कुल इस वक्त ऐसा महसूस नहीं हो रहा कि जैसे गर्मी हो रही हो इस वक्त। बात का पता नहीं, क्योंकि बारिश जो रिमझिम हुई ना वो बहुत ही शानदार हुई है। बहुत अच्छी बारिश हुई है नजीबाबाद में। खूबसूरत मनाज़र आप देख सकते हो जो मैंने अपने कैमरे से कैप्चर किए। बहुत ही बेहतरीन लोकेशन, खूबसूरत मंज़र। आप सबके लिए ये वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। बहुत ही बेहतरीन वीडियो आप सबके लिए।